और रोटेट करने पे यार पीछे जाता नहीं ना मेरा कमर पे बिल्कुल, और मैं इस करवट से सो भी नहीं सकता। अच्छा, मेरे दुख दर्द हो रहा है बहुत। बहुत ज्यादा हो रहा हाँ, है खाने पे। बहुत दर्द हो रहा है। ठीक है, हाँ, यहाँ दर्द हो रहा है, यहाँ दर्द हो रहा है पीछे करने पे ना। हाँ, ये ओके, तो बोलो। चपकी। ओके, करेंगे उसमें। ऑर्डर करें कैसे लगे? जा रहा आपका। अरे तो नशे में और जो सुझाव बताइए। तो जा तो रहा है भाई, इसमें थोड़ा सा हल्का सा है। इसमें आसान था। हाँ, अभी नहीं, और रोटेट करने पे अभी यार अब नहीं हो रहा। नहीं यार, थोड़ी देर पहले हो रहा था। अरे यार पीछे जाता नहीं ना मेरा कमर पे बिल्कुल, और मैं इस करवट से सो भी नहीं सकता। अच्छा, इसको देखते हैं। लूज लूज लूज, अब नहीं हो रहा। अब नहीं ना, अभी थोड़ी देर पहले आपने कहा था बहुत तेज हो रहा था। चलो ठीक है। मेरे दुख दर्द हो रहा है बहुत। बहुत ज्यादा हो रहा हाँ, है खाने पे। बहुत दर्द हो रहा है। ठीक है, अब आप हाथ उठा के देखो ऐसे। पूरा जा रहा है। हाँ, अब नहीं हो रहा इसके अंदर अब। ठीक है, अब थोड़ा सा बैक करके देखना, ऐसे ऐसे जा रहा है कि हाँ, यहाँ दर्द हो रहा है, ये उठाना ऊपर, कोई दिक्कत नहीं। और बैक, यहाँ दर्द हो रहा है पीछे करने में ना। हाँ, ये अब आपको जो दर्द है वो इन दोनों कंधों में, ये यहाँ पर है बिल्कुल, यही है दर्द। उठाने में दिक्कत हो रही है हाँ, हाँ जी, हाँ जी। और लेटने पर, लेटने पे और करवट नहीं ले सकता दोनों तो। करवट नहीं ले पा रहे। चलाने की कोशिश करो, ऊपर नीचे हाथ को। हाँ हाँ, दोनों दोनों दोनों, हाँ, अप डाउन, ऊपर नीचे, रिपीट। किसी भी तरह से। हल्का हल्का करेंगे, बस नीचे डाउन, रिपीट, डाउन। कंफर्टेबल है, ज्यादा लग रहा है? नहीं नहीं, ठीक तो आराम मिल रहा है। डाउन, बस। अब इनको थोड़ा इस तरह से बैक साइड स्ट्रेच करेंगे। ठीक है, करते रहो हल्की हल्की। ये दर्द हो रहा है तो इसमें। हाँ, बस हल्का हल्का करेंगे जितना हो, जबरदस्ती कुछ नहीं। इसमें ज्यादा हो रहा है राइट वाले में। ठीक है, बस बस छोड़ दो। देखिए दोनों उठाकर, कोई पेन आता है या नहीं? सारे मूवमेंट करके देखो, जिन जिन पे दिक्कत लग रही थी आपको। ये यहाँ पे आते हैं ना, ये स्पाइन पर दर्द हुआ है। यहाँ पर आने पे आ रहा है, ठीक है। हाँ, बाकी सारी चेक करो मूवमेंट। इसमें तो काफी आराम है, इसमें ज्यादा थोड़ा सा वो हो रहा है बस। यहाँ यहाँ लेने पे ये आ रहा है बस, थोड़ा सा इसके नीचे से वो यहाँ सारे में आ रहा है। ये आ रहा है, ठीक है। हाँ जी। ठीक, अब पहले चेक करो फिर बताओ। एक तो ये है वो थोड़ा सा यहाँ पे हल्का सा, ठीक है, ये है इस पॉइंट पे। लूज,
खींचिए। ओके, अब ये वाला खींचो। लूज, बिल्कुल लूज। सांस लो, छोड़ो। ओके, तो बोलो। चपकी। एक बार और देखें। हाँ लूज। ओके, सांस लो, आउट। सांस लो, आउट। लेटी। ठीक। कौन सी हड्डियां चटकाई हैं? कहाँ तक महसूस हुआ आपको? नीचे तक। सारा, ये हमने सारा खोल लिया आपका जितना भी इंच लगा ना। रीढ़ की हड्डी का जहाँ पे आपने वो पहले करा था ना मेरा, वो नीचे वहां तक की सारी नसें खींच गई, बिल्कुल कंप्लीट। बोलो। नहीं, सांस लीजिए, आउट। लूज। करेंगे उसमें। सांस लो, आउट। ऑर्डर करें कैसे लगे? जा रहा आपका। अरे तो नशे मोड़ दी सुझाव बताइए। जा तो रहा है क्योंकि अब बहुत ज्यादा पेन आ रहा है। हाँ, वो नहीं है। वो ठीक है ना? हाँ, बाकी कंडीशन कैसे? बाकी बिल्कुल ओके है, बहुत बढ़िया, सब कुछ बहुत बढ़िया। जैसा आप बता रहे थे कि बहुत ज्यादा परेशानी हो रही है 3 महीने से। वो खत्म हो चुकी है, मुझे लगेगा कि 3 महीने से दर्द है मेरे, अभी बिल्कुल सही है। सब ओके? बिल्कुल हाथ से जा रहा है आराम से, अब फर्स्ट क्लास है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं। थैंक यू डॉक्टर साहब। जी सर, बताइए। मेरा नाम पीयूष मित्तल है और मैं मेरठ से आया हूँ। सबसे पहले डॉक्टर साहब के पास, मिस्टर शाकिब उल हसन साहब के पास में मैं आज से करीबन 3 साल पहले आया था। मेरी कमर में नीचे काफी ज्यादा दर्द था, जिसको मैं लगभग, वो दर्द मेरे 4 साल से था। कई डॉक्टर को भी दिखाया और दवाई भी काफी खाई, लेकिन उसमें कोई आराम नहीं मिला बिल्कुल भी। फिर मुझे किसी ने जिक्र किया डॉक्टर साहब के बारे में, यहाँ पर आया और मैं ये कह सकता हूँ कि पहली सिटिंग में ही मैं लगभग 75% सही हो गया था। उसके बाद हमने 2 सिटिंग और करी, और ये बात आज से 3 साल पहले की है। तब से बिल्कुल वो सब सही हो चुका है, दर्द मेरा उसमें अब कोई मुझे कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है।
अभी फिर पिछले 3 महीने से मेरे दोनों कंधों में थोड़ी प्रॉब्लम थी, दोनों कंधे कुछ जाम हो रहे थे, जिसके बारे में मुझे ये बताया गया कि इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा। फिर मैंने डॉक्टर साहब से कंसल्ट करा। आज मेरी ये पहली सीटिंग है और मैं ये कह सकता हूँ कि मुझे 99 या 100% कह लीजिए, मैं बिल्कुल सही हो चुका हूँ। मुझे किसी तरह कोई दवाई खाने की जरूरत नहीं है। आप भी किसी भाई को, किसी बहन को, किसी माता जी को ये परेशानी अगर आप है तो आप भी डॉक्टर साहब से एक बार संपर्क कीजिए, क्योंकि मुझे काफी ज्यादा आराम मिला है। तो मैं यही चाहूंगा सबको ऐसे ही आराम मिल जाए। ओके, अभी शोल्डर की वजह से प्रॉब्लम क्या हो रही थी आपको? मेरे डॉक्टर साहब दोनों हाथ ये पीछे नहीं जा रहे थे जैसे कि अब जा रहे हैं। हाँ हाँ। दोनों हाथ की प्रॉब्लम थी, नहीं जा रहा था। दूसरी बात, मैं करवट लेके नहीं सो पा रहा था पिछले 3 महीने से। ओके, लेकिन अभी मुझे लग रहा है कि मैं बिल्कुल सही हूँ। चलिए अब आप बिल्कुल फिट हो। बाकी हम एक दो सीटिंग ले लेना। बिल्कुल सर, थैंक यू। और आप थैंक यू सर। नहीं। चलिए।